दोस्तों, अगर दिमाग की बात करें तो इंसान सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होते हैं, लेकिन अगर ताकत की बात करें तो कई जानवर ऐसे हैं जिनके आगे इंसान भी टिक नहीं सकता। आज हम आपको दुनिया के 10 ऐसे ही खूंखार जानवरों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका सामना करना और इनसे अपनी जान बचाना लगभग नामुमकिन है। तो आइए जानते हैं कौन से हैं दुनिया के 10 सबसे शक्तिशाली और खूंखार जानवर। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें। कुत्ता। यूं तो दुनिया भर में कुत्ता एक पालतू जानवर है जिसे लोग अपनी सुरक्षा के लिए घरों में पालते हैं, लेकिन इसके विपरीत कुत्ता एक बेहद खतरनाक जानवर भी है। आंकड़ों के मुताबिक कुत्ते के हमले से हर साल दुनिया भर में करीब 25,000 लोग अपनी जान गंवा देते हैं। रेबीज संक्रमण फैलाने में भी कुत्ता अहम भूमिका निभाता है। इंसानों में अक्सर कुत्ते के काटने से रेबीज फैलता है, जिसके लक्षण काफी समय बाद सामने आते हैं, लेकिन तब तक ये जानलेवा बीमारी का रूप ले लेती है। मगरमच्छ। मगरमच्छ यूं तो एक आलसी जानवर कहा जाता है, लेकिन शिकार देखते ही मगरमच्छ बेहद फुर्तीला हो जाता है और अपने नुकीले दांतों से शिकार के टुकड़े टुकड़े कर देता है। आंकड़ों के मुताबिक हर साल दुनिया भर में करीब 1,000 लोग मगरमच्छ के हमले के कारण अपनी जान गंवा देते हैं। मगरमच्छ इतने खतरनाक होते हैं कि ये अपने से बड़े आकार वाले छोटे दरियाई घोड़े और जंगली भैंसे तक को भी अपना शिकार बना लेते हैं। भालू। भालू भी दुनिया के सबसे खतरनाक और खूंखार जानवरों की लिस्ट में शुमार है। भालू अपने शिकार को सूंघकर उस पर हमला कर देता है। कहा जाता है भालू सिर्फ जिंदा लोगों को ही अपना शिकार बनाता है, और यही कारण है कि ये कहा जाता है जब भी भालू का सामना हो तो अपनी सांस रोककर स्थिर खड़े रहना चाहिए। थोड़ी सी भी हलचल होते ही भालू आपको अपना शिकार बना सकता है, जिससे बचना नामुमकिन होगा। शेर। जंगल का राजा शेर भी बेहद गुस्सेला और खूंखार जानवर होता है, जिसके हमले से किसी का भी बचना लगभग नामुमकिन होता है। शेर अपने शिकार पर पैनी नजर रखते हुए मौका देखकर उस पर हमला बोल देता है और उसकी जान लेने के बाद उसे खा जाता है। शार्क। विशालकाय शरीर वाली शार्क मछली बेहद खतरनाक जानवर होती है। अगर ये हमला कर दे तो इससे बचना लगभग नामुमकिन हो जाता है। बेहद नुकीले दांतों और आक्रमण स्वभाव वाली शार्क मछली झट से अपने शिकार पर अपने तीखे दांतों से वार कर उसे अपना शिकार बना लेती है। बाघ। बाघ बेहद गुस्सेला और ताकतवर जानवर होता है, और इसकी ताकत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है ये विशालकाय हाथी को भी अपना शिकार बना लेता है। अगर भारत के आंकड़ों की बात करें तो हर साल भारत में करीब 800 से 1,000 लोग बाघ के हमले के शिकार बन जाते हैं। चीता। चीते से सामना हो जाए तो उससे बचना लगभग नामुमकिन होता है, क्योंकि चीता दुनिया का सबसे तेज भागने वाला जानवर है। चीता बेहद फुर्तीला जानवर होता है, इसलिए यह अपने शिकार को देखते ही उस पर तुरंत हमला बोल देता है। चिंपांजी। यूं तो दुनिया भर में चिंपांजी की संख्या दिन प्रतिदिन कम होती जा रही है और ये धीरे धीरे लुप्त होने की कगार पर पहुंच गए हैं, लेकिन चिंपांजी व्यवहार में बहुत आक्रामक होते हैं और अगर ये किसी पर हमला कर दे तो चंद मिनटों में उसकी जान ले सकते हैं। हाथी। हाथी के विशाल शरीर को देखकर ही आप उसकी ताकत का अंदाजा लगा सकते हैं। यूं तो हाथी एक शिकारी जानवर है, लेकिन अगर यह आक्रामक हो जाए तो किसी को भी कुचल कर रख देने की ताकत रखता है। जहां एक और इंसान हाथी को उनके बेशक कीमती दांतों के लिए मार देते हैं, वहीं हाथियों द्वारा इंसानों को मार देने के आंकड़े भी कम नहीं है। अगर भारत की बात करें तो हर साल 2,000 से ज़्यादा लोगों के हाथी द्वारा मारे जाने की खबरें सामने आती हैं। दरियाई घोड़ा। यूं तो दरियाई घोड़ा अक्सर पानी में ही रहता है और पानी के अंदर ये एक शांत जीव है। इसके अलावा दरियाई घोड़ा शाकाहारी भी होता है, लेकिन इसे आप ये मत समझिए कि ये खतरनाक नहीं है, क्योंकि दरियाई घोड़ा पानी के बाहर बहुत आक्रामक हो जाता है और अपने इलाके में किसी और की मौजूदगी इसे बर्दाश्त नहीं होती और ये उस पर हमला बोल देता है। अगर दरियाई घोड़ा किसी पर आक्रमण कर दे तो ये उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े कर देता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके, और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।